कई रातें जागनी पड़ती हैं सफलता पाने के लिए। मेहनत का फल इतनी आसानी से नहीं मिलता। यूं ही नहीं होती हाथ की लकीरों के आगे उंगलियां। रब ने भी किस्मत से पहले मेहनत लिखी है। कुछ नहीं मिलता दुनिया में मेहनत के बगैर। मेरा अपना साया भी धूप में आने से मिला। परिश्रम प्रतिभा को पीछे छोड़ देती है, इसलिए निरंतर मेहनत करते रहो। टूटने लगे हौसले तो ये याद रखना, बिना मेहनत के तख्तो ताज नहीं मिलते। ढूंढ लेते हैं अंधेरों में मंजिल अपनी, क्योंकि जुगनू कभी रोशनी के मोहताज नहीं होते। मेहनत की आग जब सीने में होती है तो हर मुश्किल काम को आसान बनने में ज्यादा देर नहीं लगती है। मेहनत का जुनून जिसके सर चढ़ जाए, सारी मुश्किलें उसके सामने घुटने टेक देती है।